अरे निशा बेटी, मैं काम पर जा रही हूँ, तुम घर का ख्याल रखना। ठीक है माँ, तुम जाओ, मैं घर का ख्याल रखूंगा। इतना कहते ही उसकी माँ काम पर चली जाती है। रसोई में खाना बनाने के बाद सोने के लिए चली जाती है। अरे निशा बेटी, मैं काम पर जा रही हूँ, तुम घर का ख्याल रखना। ठीक है माँ, तुम जाओ, मैं घर का ख्याल रखूंगा। इतना कहते ही उसकी माँ काम पर चली जाती है। रसोई में खाना बनाने के बाद सोने के लिए चली जाती है।